ऐसे भाई खूंखार रॉटवाइलर पिटबुल पाल रखे हैं, झाग निकल रही है मुंह से कुत्ते के। पूछ रहे हो कि इसको वैक्सीनेशन कराते हो? वो कहता है नहीं नहीं कराते। बोलता है क्यों नहीं कराते? और उसके बाद अपना हाथ दिखाते हैं, यहाँ पे ऐसे पूरे बस दांतों के निशान है। और उस कुत्ते का नाम क्या रखा है? बिस्किट। हैवान कुत्ते का नाम रखा है बिस्किट, काला एकदम रॉटवाइलर, नाम बिस्किट। फिर अगले दिन बिस्किट ने बच्चा खा लिया। ऐसे ऐसे कुत्तों का नाम बताऊं क्या होना चाहिए? बिस्किट बिस्किट नहीं होना चाहिए, कुकी, बिस्किट, कपकेक। ऐसे कुत्ते का नाम होना चाहिए शीलाजीत, टोंगकैट अली। ये होना चाहिए ऐसे कुत्तों का नाम।